एक बार का जिक्र है। एक प्यारे से जंगल में सब कुछ शांत था। हर जानवर अपने काम में मसरूफ था। उसी जंगल में रहता था एक छोटा सा रबिट, बहादुर, समझदार और सबका दोस्त। लेकिन आज कुछ अलग था। एक कमजोर सी आवाज जंगल के कोने से आ रही थी। एक छोटी सी बिल्ली डरी हुई, अकेली, और कुछ जानवर उसे तंग कर रहे थे। और फिर वो आया, एक छोटा सा रैबिट, लेकिन दिल में हिम्मत का दरिया। उसने खुद से बड़े जानवरों के सामने खुद को खड़ा कर दिया। यह जंगल सबका है। उसकी आवाज में वो दुम था जो किसी ने कभी नहीं सुना था। बिल्ली ने देखा, उसके लिए कोई आया है। शुक्रिया, उसकी आंखों में आंसू थे। किसी ने कभी मेरी मदद नहीं की। रैबिट मुस्कुराया, अब की है, मैं तुम्हारा दोस्त हूं। थोड़ी देर बाद वही जानवर जो तंग कर रहे थे वापस आए, शर्माए हुए। हमें माफ कर दो, उन्होंने कहा। रैबिट ने हाथ बढ़ाया। दोस्ती का पहला कदम माफी से शुरू होता है। और फिर जंगल में खुशी छाई गई। दुश्मन दोस्तों में बदल गए और जंगल एक घर बन गया सबके लिए। एक बार का जिक्र है। एक प्यारे से जंगल में सब कुछ शांत था। हर जानवर अपने काम में मसरूफ था। उसी जंगल में रहता था एक छोटा सा रबिट, बहादुर, समझदार और सबका दोस्त। लेकिन आज कुछ अलग था। एक कमजोर सी आवाज जंगल के कोने से आ रही थी। एक छोटी सी बिल्ली डरी हुई, अकेली, और कुछ जानवर उसे तंग कर रहे थे। और फिर वो आया, एक छोटा सा रैबिट, लेकिन दिल में हिम्मत का दरिया। उसने खुद से बड़े जानवरों के सामने खुद को खड़ा कर दिया। यह जंगल सबका है। उसकी आवाज में वो दुम था जो किसी ने कभी नहीं सुना था। बिल्ली ने देखा, उसके लिए कोई आया है। शुक्रिया, उसकी आंखों में आंसू थे। किसी ने कभी मेरी मदद नहीं की। रैबिट मुस्कुराया, अब की है, मैं तुम्हारा दोस्त हूं। थोड़ी देर बाद वही जानवर जो तंग कर रहे थे वापस आए, शर्माए हुए। हमें माफ कर दो, उन्होंने कहा। रैबिट ने हाथ बढ़ाया। दोस्ती का पहला कदम माफी से शुरू होता है। और फिर जंगल में खुशी छाई गई। दुश्मन दोस्तों में बदल गए और जंगल एक घर बन गया सबके लिए।